नमस्कार दोस्तों, मैं संतोष कुशवाहा स्वागत करता हूं आपका अपने YouTube चैनल अंडरस्टैंड इजी पर। दोस्तों, आज हमारे पास एक आहूजा कंपनी का ड्राइवर यूनिट आया हुआ है जो कि लाउड स्पीकर में यूज होता है और यह एक LT ट्रांसफार्मर वाला ड्राइवर यूनिट है, जिसमें कि यहाँ पर आप देखेंगे इसे अलग अलग वाट के हिसाब से इसमें हम सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर 5 वॉट, 10 वॉट, 20, 40 और 50 वॉट का ऑप्शन दिया है और सिलेक्टर स्विच के द्वारा इसे हम अलग अलग वॉट पर सिलेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों, इसमें प्रॉब्लम यह हो रहा है कि यह बहुत ही स्लो बज रहा है। इसकी जो आवाज़ है वह इतनी स्लो है कि आपको सुनाई भी नहीं देगी। मैं इसे आपको चेक करके दिखाता हूँ। तो यहाँ पर हमने अपने एम्पलीफायर को ऑन कर दिया है और इसके वॉल्यूम को आप देखेंगे मैंने फुल करके रखा हुआ है और यहाँ मैं आपको इसकी आवाज़ सुनाने की कोशिश करता हूँ। तो मैं अपने माइक को इसके पास में लगा रहा हूँ और यहाँ पर आप देखेंगे हमारा जो वॉल्यूम है वह फुल है। तो यह इतना स्लो इसमें आवाज़ आ रही है। तो फ्रेंड्स, आपको यहाँ पर आवाज़ आई होगी कि हमारा यह जो ड्राइवर यूनिट है इसमें इतना स्लो या इतना कम आवाज़ है कि मैं यहीं पर खड़ा हूँ और मुझे ही नहीं सुनाई दे पा रहा है। तो इस टाइप की प्रॉब्लम को हम कैसे ठीक करेंगे आज के वीडियो में आप देखेंगे। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम अपने ड्राइवर यूनिट को खोल देंगे। तो ये आप इसमें बाहर की ओर जो 4 स्क्रू लगा देख रहे हैं, इसको खोलने के बाद हमारा जो ड्राइवर यूनिट है वह ओपन हो जाएगा। तो इसे मैं खोल देता हूँ। दोस्तों, यहाँ पर हमने अपने ड्राइवर यूनिट को खोल दिया है और ये जो आप पार्ट देख पा रहे हैं, ये यहाँ पर इसका मैग्नेट वाला पार्ट है और यहाँ पर इसका डायफ्राम लगा हुआ है और डायफ्राम में इन 2 वायर से इस ट्रांसफार्मर से होते हुए कनेक्शन आया है। और यहाँ पर आप देखेंगे एक इसमें हमारा जो है वह कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि पॉलिस्टर कैपेसिटर है और इस पे यहाँ पर एक LT ट्रांसफार्मर लगा हुआ है जो कि आपको मैं नज़दीक से दिखाता हूँ। तो इसमें आप देखेंगे इसके सारी जो वायर की डिटेल है वो दी हुई है। जैसे 5 वाट में हमारा जो है वह ब्लू वायर है, वाइट हमारा कॉमन है, रेड हमारा 50 वाट है, ग्रीन वाला जो है वह हमारा 10 वॉट है। तो इस तरह से इसके LT ट्रांसफार्मर में इसकी सारी डिटेल को जो है वह मेंशन किया गया है। तो दोस्तों, सबसे पहले इसका हम आपको डायफ्राम चेक करके दिखाते हैं। तो यहाँ से इसके कनेक्शनों को हमने निकाल दिया है और ये हमारा डायफ्राम यूनिट है। तो इस पे हम अपने एम्पलीफायर के कनेक्शनों को लगाते हैं। यहाँ पर देखेंगे इसके ये जो 2 हमारे कनेक्टर हैं, तो इस पर मैं अपना एम्पलीफायर का कनेक्शन लगा रहा हूँ और आप सुनेंगे कि जैसे ही इसमें मैं कनेक्शन लगाता हूँ हमारा जो यूनिट है वह फुल वॉल्यूम में सही तरीके से बज रहा है। तो इसका मतलब यह है दोस्तों कि हमारा यह जो यूनिट है एवं इसका डायफ्राम है यह बिल्कुल ठीक है। इसमें किसी भी तरह की कोई भी दिक्कत परेशानी नहीं है। परेशानी जो है वह हमारे यहाँ इस वाले सर्किट में है। तो यहाँ पर जैसा कि आप देख रहे हैं, यहाँ पर एक पॉलिस्टर कैपेसिटर लगा हुआ है, एक LT ट्रांसफार्मर है एवं यहाँ पर एक सिलेक्टर स्विच लगा हुआ है। तो इसे हम चेक करते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर यह जो कैपेसिटर लगा हुआ है जो कि आप देख पा रहे हैं 475J2 ओम, तो इसको हमने चेक कर लिया है, यह बिल्कुल सही है एवं इसको हमने डायरेक्ट करके भी देख लिया है। हमने अपने सिलेक्टर स्विच को भी अपने मल्टीमीटर से चेक करके देख लिया है, तो इसमें भी किसी प्रकार की प्रॉब्लम नहीं है। अब जो तीसरा कंपोनेंट इस यूनिट में हमारे पास बचता है तो वो हमारा यह LT ट्रांसफार्मर है। तो फ्रेंड्स, फाइनली इसमें जो आवाज़ कम आने का प्रॉब्लम आ रहा है वह इस ट्रांसफार्मर के जगह से है। इस ट्रांसफार्मर के कारण इसमें यह प्रॉब्लम हो रहा है। तो फाइनली जो है हम इस ट्रांसफार्मर को बदलेंगे और इसके जगह पर हम नया ट्रांसफार्मर लगाएंगे तो हमारा यह जो प्रॉब्लम है वह बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो दोस्तों, आप वीडियो में बने रहें, हम आपको इसमें नया ट्रांसफार्मर लगा करके दिखाते हैं।
तो फ्रेंड्स यहाँ पर ये वाला हमारा ख़राब वाला एलटी ट्रांसफार्मर है और इसके जगह पर हम ये वाला नया एलटी ट्रांसफार्मर अपने यूनिट पर लगाने जा रहे हैं। तो जैसे कि यहाँ पर इसका आप नंबर देख सकते हैं LTU5033 एवं हमारा जो नया ट्रांसफार्मर है यह भी बिल्कुल सेम हमने लाया हुआ है LTU5033। तो फ्रेंड्स इस ख़राब ट्रांसफार्मर की जगह हम अपने ये वाला जो नया ट्रांसफार्मर है इसको अपने यूनिट में इंस्टॉल कर देंगे। और यहाँ पर आप देख रहे हैं इसके कनेक्शनों को हमने यहाँ से कट कर दिया था। तो इन सारे कनेक्शनों पर हम अपने इन ट्रांसफार्मर्स के वायर को सोल्डरिंग कर देते हैं और इसको फिट करके फिर आपको हम अपने ड्राइवर यूनिट को चेक करके दिखाते हैं। तो दोस्तों वीडियो ज़्यादा लंबा ना हो इसलिए मैं यहाँ पर इनके कनेक्शनों की सोल्डरिंग को कर देता हूँ और फिर फाइनली आपको दिखाता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर हमने अपने ट्रांसफार्मर को अपने यूनिट में फिट कर दिया है और इसके सभी कनेक्शनों की प्रॉपर हमने सोल्डरिंग कर दी है बीच में इसमें स्लिप लगा करके। तो इसके जो हमारे कनेक्शन थे वह अब कंप्लीट हो चुके हैं और इसे अब हम आपको चेक करके दिखाते हैं कि हमारा जो प्रॉब्लम था वह ठीक हुआ कि नहीं। तो ये दोनों जो हैं ये हमारे दोनों कपलरों को हम अपने यूनिट में लगा देंगे। तो इसे मैं अपने यूनिट पे लगा देता हूँ। तो अपने दोनों आउटपुट वाले कपलर को हमने अपने यूनिट पर लगा दिया है और इसे हमने अपने एम्पलीफायर के साथ में कनेक्ट कर दिया है। और अब इसका मैं वॉल्यूम बढ़ा के आपको सुनाता हूँ। तो यहाँ पर आप सुन पा रहे होंगे कि पहले इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही थी। मैंने माइक इसके मुंह में लगा करके आपको चेक कराया था, आपने वीडियो के स्टार्टिंग में देखा होगा। और अब आप देखेंगे कि हमारे जो यूनिट है उसमें सही तरीके से आवाज़ आ रही है। और यहाँ पर तो दोस्तों अब इसके प्रीसेट को हम आपको इसकी वैल्यू चेंज करके दिखाते हैं और आपको आवाज़ को सुनाते हैं कि इसकी आवाज़ में क्या फ़र्क होता है। तो यहाँ एम्पलीफायर से मैंने इसके वॉल्यूम को फुल कर दिया है और अब प्रीसेट से इसे हम घुमाते हैं। तो सबसे पहले इसे हम 5 वॉट पे लगाते हैं। तो ये फ्रेंड्स यहाँ से वॉल्यूम फुल है और आप 5 वॉट पर इसकी आवाज़ सुने। स्लो आवाज़ आ रही है। ये 10 वाट, ये 20 वाट, ये 40 और अब ये 50 वाट। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं प्रीसेट को हम जैसे जैसे इसके हायर वाट पर सेट करते हैं तो हमारी जो आवाज़ है वह भी तेज होते जाती है। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में आपने देखा कि हमारे जो ट्रांसफार्मर वाला ड्राइवर यूनिट है उसके इस एलटी ट्रांसफार्मर के ख़राब हो जाने पर हमें किस प्रकार से इसके साउंड में प्रॉब्लम आती है। बिल्कुल धीमी धीमी आवाज़ आ रही थी, इसके पास में खड़े होने पर भी हमें इसकी आवाज़ सुनाई नहीं दे रही थी। तो इसके जगह पर हमने ये नया एलटी ट्रांसफार्मर लगाया और हमारे यूनिट में जो साउंड का प्रॉब्लम था वह सॉल्व हो गया है। तो फ्रेंड्स अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। तो मिलते हैं दोस्तों अगली वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।